हेलो गाइस, तो रोहित बर्ड्स व्लॉग्स में आप सबका स्वागत है। तो गाइस आज आ चुके हैं दिल्ली जामा मस्जिद चौक कबूतर मार्केट के अंदर। तो गाइस आज का शो काफ़ी जानदार शानदार होने वाला है, ठीक है। तो देख ही रहे हो आप कैसे लोग बाग आ रखे हैं। तो शो कराने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप वीडियो देख लेते हो लाइक नहीं करते, तो लाइक कर देना। तुम्हारे लाइक करने से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो शो कराते हैं बिना किसी देरी के। आ चुके हैं अपने सलीम उस्ताद जी के पास। ये देखिए ये काफ़ी अच्छे कबूतर ले गए यार चौक पे। जामा मस्जिद चौक गली में मिलते हैं, ये किसी भाई को मिलना हो तो मिल सकता है आगे। तो उस्ताद जी कैसे कबूतर लाए हो आज? बढ़िया जी, बढ़िया कबूतर ले गए आज। ये क्या जोड़ा लगा लो, क्या उड़ाने उड़ा लो, मारे नहीं। दोस्तों जोड़ा लगाना जोड़ा लगा लो, उड़ाने तो उड़ा लो। ये देखिए चेक करिए क्या चीज़ है ये वैसे। ये तीतरे पटियाले, तीतरे पटियाले। चेहरा मोरा देखिए दोस्तों इनका काफ़ी अच्छा है, बहुत बढ़िया। क्या मांग रहे हो इसके? 1600। कितने रुपये? 1600। 1600 रुपये, 800 रुपये के है। ये देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छे हैं, बहुत बढ़िया। और कराना शो दोस्तों, और भी कबूतर आ रखे हैं और भी फड़कियाँ हैं। ये देखिए पंजाबी कबूतर है ये। हाँ, ये देख ना रही है। क्या मांग रहे हो इसके? मात्र 500। 500 रुपये गाइस। ये और चेक करिए, ये भी पंजाबी, यही पंजाबी है। 500। 500 रुपये ली आँखों में, मुँह में चोच पंजे है इसके। ये देखिए दोस्तों मद्रासी खैरी नपती, बहुत ही बढ़िया। 700 रुपये मांग रहे हो? बहुत बढ़िया। सारे उड़ते हुए कबूतर है ना? हाँ, ये मद्रासी कितने कुछ घंटे उड़ जाते हैं उड़ाने में? तो ये तो रात के ऊपर बात है ना। अच्छा, शाम तक मार देंगे। हाँ, बहुत सही है दोस्तों। ये देखिए, देखो गोला आकाश में, ये देखिए दोस्तों गोल है। मात्र 500। मात्र 500 रुपये। चेहरा मोरा देखिए इसका, बहुत बढ़िया। ऐसे शौक कराओ ना, ये शौक करो। करा दिया उसकी, करा दिया उसका भाई। 20 पीस आ रहे सुरखा लाल, ये देखिए दोस्तों सुरखा लाल है, 500 रुपये मांग रहे। चेहरा मोरा देखिए इसका, काफ़ी बढ़िया। ये और चेक करिए दोस्तों, पोटिया 500। ये देखिए दोस्तों कल पोटिया है, 500 रुपये मांग रहे। चेहरा मोरा देखिए इसका, वाह जी वाह, बहुत बढ़िया। पल्ले का शौक करिए, बहुत बढ़िया। आज फैंसी ये भी लेके आए हुए हैं, मोखी दोस्तों, मोखी के जोड़े लगाए, उसका भी शौक करवाएंगे। ये दोनों पट्टे हैं नरमादिन। ये देखिए दोस्तों पट्टे हैं नरमादिन, घाघरे पट्टे देखिए, चेक करिए चेहरा मोरा इनका। क्या मांग रहे हो इनके? 1500। 1500 रुपये, मादिन रीड में रहेगा। बहुत बढ़िया। इनका कराना एक बार। बच्चा दिखा रहा जी। हाँ, मस्त है। और गुरु जी और बढ़िया बढ़िया। क्या रेट के दोगे? जैसे कबूतर वैसे पैसे। ये किसके बताओ तो। पट्टे हैं ये? मद्रासी हो ये गए? पंजाबी हो गया, किसी ने पंजाबी हो गए? बाइक वगैरह पे नहीं करते अच्छा हाँ। चलाने के लिए, वगैरह छोटे पट्टे चाहिए भाई। पहले ले गया था ना मेरे से घर से ही वो। अच्छा, क्या मांग रहे हो उन पट्टों के? 600 रुपये मात्र। अच्छा, मतलब ये कंधे पे उड़ा के बाइकों पे हाँ। लेके उड़ाओ, इसका कराना मोखी का। ये निकालना। गाइस ये देखिए, आए हाय, मोखी बोला जाएगा इनको है। ये फैंसों में आते हैं ना फैंसी में दोस्तों। चेहरा मोरा देखिए, बहुत बढ़िया। क्या मांग रहे हो इनके? 3500। 3500 रुपये, बहुत ही शानदार है। देखिए दोस्तों काफ़ी प्यारा कलर है इनका। तो उस्ताद जी हर संडे चौक पे मिलते हो? हाँ, नंबर बता दो पर अपना। 9911 9911 3938 3938 53। 53। डिलीवरी हो जाएगी ना? हाँ, ठीक है दोस्तों, मैंने शौक करा दिया। किसी भाई ने चाहिए हो तो कांटेक्ट कर लेना, डिलीवरी भी हो जाएगी। और ये क्या चीज़ है वैसे? ये वो है लखा, क्या मांग रहे हो इसके? 3500। जोड़ा ये भी हाँ, दोस्तों, इसके भी 3500 रुपये मांग रहे हैं। जोड़ होने वाली है, चेक करिए, काफ़ी सही जोड़ा है। ये देखिए, हाय हाय मान भाई जी बार आता ना, बहुत बढ़िया। अरे मान गए, देखिए सिस्टम चारों बिठा दिए, काटा का सही। तो बहुत ही बढ़िया। अगर कोई चारों ले लेगा तो कम कर दोगे ना हाँ, दोस्तों? शौक करिए, वाइब्रेशन देखो इनकी किसी की काटा का सही नहीं, हाँ, बहुत ही शानदार। हाय हाय, जो कीमत है ना इनकी। एक प्यारी स्माइल कर दो सलीम भाई।
भाई को जरूर लिया यार उस्ताद। जामजी चौक पे अपने भाई मिल गए थे, कबूतर ले गए गली के अंदर। ये देखिए भाई, क्या नाम है आपका? भाई कैसे कबूतर ले गए हो ये? भाई ये लेके आए देखो, छोटी दादा शौक कराओ। अरे मान के देखिए दोस्तों, चेहरा मोरा देखिए इसका, काफी शानदार, बहुत बढ़िया। क्या चीज़ है वैसे ये? लालबन चोटीदार। क्या मांग रहे हो इसके? इसके मांगे भाई 300 रुपए। क्या मांग रहे हो भाई, इसी बताओ रेट। 1000 रुपये का। अच्छा ना भाई, रेट पूरे बताओ जो है। इसका शो करिए दोस्तों। भाई जंगला देखो, ये देखिए दोस्तों, हैदराबादी जंगला है, चिट्टा, बहुत ही बढ़िया। चेहरा दिखाना भाई इसका, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या मांग रहे हो उस्ताद जी इसके? 1000 रुपये, बहुत बढ़िया। भाई ये नर है देखो, 800 रुपये। ये और चेक करिए दोस्तों, हाय हाय, क्या चीज़ है वैसे ये? बसरा नर होने वाला है ये दोस्तों, नर है दोस्तों। ये देखिए चेहरा मोरा। क्या मांग रहे हो इसके? इसके बताओ क्या रेट है? इसके 1000, इसके भी 1000 रुपये दोस्तों। ये देखो ये दिखा भाई, बिना घंटे का जंगला। ये देखिए दोस्तों, बिना गंडे का जंगला है ये, बहुत ही शानदार। चेक करिए, वाह जी वाह, हैदराबाद ये हाँ भाई, नर होने वाला है। क्या मांग रहे हो इसके? इसके 800 रुपये। इसके 800 रुपये, बहुत प्यारा है, वाह जी वाह दोस्तों। इनके और भी हैदराबादी है, किसी भाई ने चाहिए हो दिल्ली जामजी चौक पे आ जाना, मिल जाएंगे। वैसे नंबर बताओगे? तो गाइस नंबर में अपने जो अब्दुल भाई है ना, अब्दुल भाई, उनके कबूतर है। ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेकआउट कर लेना, ठीक है? वहाँ से मिल जाएगा आपको नंबर, और डिलीवरी भी हो जाएगी। गाइस हम आ चुके अपने भाई के पास। और भाई कैसे हो? भाई बस बढ़िया। और यार काफी वेट करवा दिया आपने आज। यार थोड़ा सा बस जाम वगैरह में लेट हो गया था। तो आज कैसे कबूतर लेके आए हो भाई आज ये देखिए, बहुत टॉप क्वालिटी में। अरे मान के दोस्तों, शौक लाहौरी करिए, सिराजी। लाहौरी सराजी बोला जाएगा। चेहरा मोरा देखिए इसका, वाह जी वाह। नरा मादी नहीं ये मादिन है, इसका नर और है। अच्छा, क्या मांग रहे हो जोड़े के? भाई 4000 रुपये। जोड़े के 4000 रुपये। 4000 रुपये। नर दिखाता हूँ मैं आपको। नर का और शौक कराते दोस्तों, चेक करिए। वो मादिन थी, ये नर होने वाला है। ये नर है भाई इसका। ये भी लाहौरी सराजी है, लाहौरी सिराजी, लाल सराजी। ये चेक करिए दोस्तों, वाह जी वाह, बहुत प्यारा कलर है इसका। साइज देखिए भाई इसकी, काफी बड़ा साइज है इसका। चेहरा मोरा देखिए। जोड़े का प्राइस होने वाला है 4000 रुपये, फिक्स प्राइस होएगा। भाई थोड़ी बहुत गुंजाइश, अगर भाई के चैनल से आएंगे तो थोड़े रेट में गुंजाइश हो जाएगी। बहुत ही बढ़िया। तो और कराओ, और कैसे कबूतर लेके आए हो? बाकी मैंने सुना आपके पास काफी चीजें आ रखी है, भाई मेरे काफी पास वैरायटी आ रखी है। इम्पोर्ट क्वालिटी में बहुत सारी क्वालिटी आई हुई है। आज मैं भाई को अपने घर लेके जाऊंगा, वहाँ पे भाई को पूरा शौक दिखाऊंगा। और उसमें इजिप्शियन स्विफ्ट का भी एक बहुत जल्दी पेयर आने वाला है। बहुत लोगों की डिमांड थी कि आप इजिप्शियन स्विफ्ट नहीं ला रहे, एक ही था, अब पेयर आने वाला है। और बहुत सारी चीज़ें इंपोर्टेड क्वालिटी में आई हुई है, तो आज मैं आपको सारी घर पे दिखाऊंगा। तो वो वीडियो अलग आएगी? हाँ, वो वीडियो अलग आई, कल वो वीडियो आएगी, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको वो वीडियो आप देख सके। ठीक है दोस्तों, बाकी इसका शौक करिए। 2500 रुपये। आए हाय, ये देखिए दोस्तों, क्या प्यारा चेहरा इसका देखिए। ये लॉन्ग फेस में मेल है। अच्छा, इसका चेहरा दिखाने पर इसकी व्हाइट आँख, बिल्कुल वाइट आँखें। ये देखिए तो व्हाइट आँख, और चोंच देखो छोटी सी, बिल्कुल जबरदस्त क्वालिटी में है भाई, बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी में। देखिए बहुत बढ़िया। जोड़ होने वाला है, सिंगल है ये? जोड़ है ये सिंगल मेल है। क्या मांग रहे हो इसके? 2500 रुपये। हाँ, मेल 2500 रुपये दोस्तों सिंगल के, बहुत ही प्यारा है ये देखिए। आए हाय, बहुत ही प्यारा। ये सारे फैंसों में आते हैं, सब फैंसी में आते हैं। कवर और कराओ, और दिखाता हूँ भाई को। हम भी तो हमें चीज में भाई कैसे हो भाई? बढ़िया भैया। और कैसे कबूतर है ये? तुम भी फैंसों की शौकीन हो भाई? कहाँ से आए हो? मथुरा से। ये देखिए दोस्तों, इसका शौक करिए। आए हाय, आउल पिजन कहते हैं इसको। चोंच तो है ही नहीं भाई इसकी तो। छोड़ दीजिए यार। आए हाय, चेहरा देखिए दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत। ये भाई 4000। ये देखिए दोस्तों, पल्ले का शौक करिए, सिंगल पीस है। सिंगल मेल है। क्या बोला जाएगा वैसे इसको? आउल ब्रीड है। आउल और भाई ये ब्रीड। देखिए, इसके ये रिंग्ड बर्ड है, भाट से इंपोर्ट क्वालिटी में। आए हाय, यहाँ की तो है ही नहीं चीज, ये सारी बाहर की चीजें दोस्तों। ये देखिए, चेक करिए भाई, कैसी क्वालिटी है बताओ भाई। ये भाई अपने मतलब भाई लेने के लिए आए। भाई क्वालिटी बताओ कैसी है भाई, क्वालिटी बताना कैसी है। क्वालिटी बहुत मस्त क्वालिटी है भाई, पहली बार देखी थी क्वालिटी मैंने दिल्ली जामजी चौक पे दोस्तों पहली बार देखिए भाई ने, जेन्युइन चीज है। ये देखो भाई, आए हाय, जर्मन ब्यूटी होमर। ये देखिए दोस्तों, जर्मन ब्यूटी हुमर होने वाला है। और वो भी देखो, बहुत शानदार मेल है भाई। ये मेल होने वाला है दोस्तों। चेहरा मोरा देखिए, क्वालिटी तो बहुत टॉप की है भाई आपकी। और टॉप की भाई, हमारे पास सारी बेस्ट क्वालिटी रहती है, क्वालिटी में काम है। और पिछली वीडियो जो भाई की थी, उससे हमने बहुत अच्छी चीजें सेल करी हैं, बहुत जबरदस्त क्वालिटी। मतलब हमारा जो काम
काम है, सब क्वालिटी में है। और दोस्तों एक और बात बता दूं, मैं किसी भाई को भी चाहिए हो तो भाई से फ़ोन करके मंगवा लो, मिल जाएगी। भाई के पास बहुत सारी वैरायटी आ चुकी है, बाद में बोलोगे कि खत्म होगी। ये इसकी फीमेल ठीक है, जल्दी जल्दी डिलीवरी करवाओ। ये देखिए दोस्तों, जर्मन ब्यूटी हूँ ये भी जर्मन ब्यूटी है, सिंगल है ये जोड़ों में। फीमेल है, वो मेल दिखाया था उसकी फीमेल है। आय हाय, बहुत ही शानदार, वाह जी वाह। इसका क्या प्राइस होने वाला है? 4,500 रुपये पेयर। अच्छा, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए दोस्तों, चेहरा मोरा देखिए, बहुत ही गारंटी बेहतरीन। पेयर। तो भाई जब नंबर बताओ अपना एक बार। 93 93 103 103 73 73 479। 479 डिलीवरी हो जाएगी। हाँ भाई, डिलीवरी ऑल इंडिया हो जाती है। बहुत ही बढ़िया। और दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को देना सब्सक्राइब, और कमेंट करके जरूर बताना आपको कैसा लगा शौक। ठीक है दोस्तों, भाई आपको बाहर से निकलना पड़ेगा। दिल्ली जामा मस्जिद चौक पे आए थे, अपने अंकल है ये मतलब देसी दवाई लेके आते हैं कबूतरों की, जिससे बहुत ज़्यादा आराम आता है कबूतरों को। तो वो बता दो दवाइयों का नाम बताओ, कैसे कुछ दवाई लेके आए हो? देखिए, ये आँख दुखना आने की दवा है, अच्छा, और इसके साथ में एक टैबलेट है। एक डिब्बा ये दोस्तों सारी की सारी कबूतरों की दवाई है। ठीक है, तो जिसको भी चाहिए हो वो नंबर बता दूंगा, आप वीडियो कॉल देखना। सुबह शाम देनी है, और आँखों में ड्रॉप डालनी है। इंशाल्लाह 2 दिन में ही सेट हो जाएगा, बिल्कुल। आँख बिल्कुल साफ, बढ़िया साफ, ठीक हो जाएगी। प्राइस 30 रुपए। और आँख ठीक हो जाएगी ना उससे? हाँ बिल्कुल, गारंटी में, गारंटी के साथ होगी, पैसे वापस। बहुत बढ़िया। इसका प्राइस क्या होने वाला है? 30 रुपए। 30 रुपये। दोस्तों 30 रुपये में एक बार चेक करके देखो, ट्राई करके देखो। मैं अंकल की हर बार वीडियो बनाता हूँ, मेरी वीडियो में चेक कर लेना, और काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। मैं खुद भी यूज़ किया हूँ। ठीक है दोस्तों, ये देखिए। और बाकी जिस तरह कबूतर सूखे में आ जाता है उसका कुछ? जो सूखे में दवाई सूखे में आ जाता है, ये 3 गोली हरी आधी पीली देनी है। अच्छा, सुबह के टाइम, सुबह के टाइम पे सुबह के टाइम, और रोज़ देनी है ये? रोज देनी है। कितने दिन तक का प्रोसेस चलेगा? कितने दिन तक देनी है ये कम से कम 8 दिन तक देनी है। अच्छा, और एक हफ्ते का कोर्स है और दोस्तों। शाम के टाइम ये बादामी वाली 3 देनी है, ये आधी देनी है। चलिए, अच्छा। बिल्कुल गारंटी है, सही नहीं हो तो पैसे वापस आप। तो अंकल जी ये बताओ, इनका रेट क्या होने वाला है? इसके हाँ। 4 टैबलेट हैं ये, इसके 50 रुपए हैं। इसके 50 रुपये, और इसके टोटल मिला के ये जो ड्रॉप है इसका मिला के कितने में? रोज समेत मिला गया, हाँ, ये 80 रुपए की है। 80 रुपये की, और डिलीवरी हो जाएगी। हाँ जी। तो वह नंबर बता दो अपना, नंबर बता दो, नंबर बताओ। नंबर 72 17 72 17 38 38 66 59। 66 59। ठीक है दोस्तों, नंबर मैंने बता दिया। किसी भाई को चाहिए हो तो कांटेक्ट कर लेना, और इनके पास काफ़ी अच्छी अच्छी दवाइयाँ रहती है, देसी दवाई। ठीक है दोस्तों। और ये उस्ताद जी ये क्या दाना है, क्या ये दिखाना? ये मैं एक दाना लाया हूँ, अच्छा, इसे अकला बोलते हैं। इसमें जो ये पीली पीली चमक रही है, चने की दाल है। अच्छा, अच्छा जी, ये 5 किलो में एक पैकेट लगेगा, और इससे कबूतर बिल्कुल सही रहेगा, बीमार नहीं होएगा। इसका क्या प्राइस क्या होने वाला है? ये 60 रुपए किलो है। 60 रुपये किलो। कितने किलो का पैकेट है ये? ये 1 किलो का पैकेट है, 60 रुपए का है। तो दोस्तों कांटेक्ट कर लेना। ठीक है, नंबर मैंने बता दिया है। किसी और चेक करिए, दिल्ली जामा मस्जिद चौक पे आए थे हमने राम जाने के पास। तो ये देखिए, शौक करिए इसका। उस्ताद जी क्या चीज़ है ये? आले भाई ये दोनों क्या मांग रहे हो इसके जोड़ के? 2500 रुपये। 2500 रुपये दोस्तों। शौक करिए, दोनों नर होने वाले दोस्तों, चेक करिए। वाह जी वाह, बहुत ही शानदार। फाइनली आ चुके अपने रामजान उस्ताद जी के पास। और उस्ताद जी कैसे हो? बढ़िया भाई। देखिए, शौक करिए। उस्ताद जी क्या चीज़ है ये? बबरा चोटीदार है। बबरा चोटीदार कास्टनी, चेहरा मोरा देखिए इसका। नर होने वाला ये? नारे नार क्या मांग रहे हो? 700 रुपये। 700 रुपये। बहुत ही बढ़िया। ये और चेक करिए दोस्तों। उस्ताद जी क्या चीज़ है ये? बबरा सेंधा। बबरा सेंधा बोला जाएगा दोस्तों, चोटीदार। चेहरा देखिए इसका, बहुत ही बढ़िया। क्या मांग रहे हो उस्ताद? 700 रुपये। 700 रुपये। आय हाय, ये और चीज़ देखिए दोस्तों, सबस पटेत का पट्टा है ये। चेहरा देखिए, बहुत ही प्यारा। क्या मांग रहे हो इसके? 1000 रुपये। 1000 रुपये। देने वाले कम कर दोगे ना? कम हो जाएंगे दोस्तों, फिक्स प्राइस नहीं होगा। ये और चेक करिए दोस्तों, आय हाय, बहुत ही खूबसूरत। चेहरा देखिए, लाल बन चालना बोला जाएगा, बहुत खूबसूरत। क्या मांग रहे हो? 500 रुपये। ये है भाई 500 रुपये। 45 में। ये रही, ये मादी ने पकड़ी हुई है 1500 में। दोनों जोड़े। हाँ भाई। ये देखिए दोस्तों, इसका शौक करिए, बहुत बढ़िया। ये देखिए,
मद्रासी है ये? मद्रासी चोटीदार है। ये मद्रासी चोटीदार है दोस्तों। चेहरा देखिए, नर है ये? 1000 रुपये। 1000 मांग रहे हैं, नर है दोस्तों ये और चेक करिए दोस्तों। पैसे बताओ उस्ताद जी ये क्या चीज़ है? घाघरा है। घाघरा 600 रुपये। हाँ जी भाई। बहुत बढ़िया। इसके क्या मांग रहे हो भाई? 1500 रुपये मांगना हम लोगों के। दोनों में 1500 रुपये। क्या चीज़ है? मद्रासी दोनों? दिखाना भाई, शो कराना। ये गोला है, वो मद्रासन है। अच्छा, ये मद्रासन दोस्तों, ये गोला है। ये हैं दोनों मद्रासी है। बहुत ही शानदार। ये है भाई चीज। भाई जो बता रही हो जो है तो है। ये है चीज। ये रामजान उस्ताद के और कबूतर आए हैं, चेक करिए। वाह जी वाह। क्या चीज़ है उस्ताद ये? जंगला पटेल। जंगला पटेल। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी बढ़िया चेहरा मोरा देखिए। इसके गंडे बनाने होंगे तो बन जाएंगे? बन जाइए। नर है ये? अच्छा, नर है ये? क्या मांग रहे हो इसके? 1000 रुपये। बहुत ही प्यारा। और भी दिखाओ, और कराना शो। और कराओ शो, एक आधे का करा दो यार। यार परेशान नहीं करेगा दुकानदार के टाइम पे लूंगा बना दे एक दफा ले यार। चेक करिए दोस्तों। उस्ताद जी क्या चीज़ है ये? 800 रुपये मांग रहा है, काला चना है। काला चांद है दोस्तों, 800 रुपये मांग रहे हैं अपने रामजान ने। चेक करिए दोस्तों, चेहरा मोरा बहुत ही प्यारा, बहुत ही बेहतरीन। इसको चेक करिए दोस्तों। हाय हाय, इसको क्या बोलेंगे? सुरखन है। सुरखन। क्या मांग रहे हो इसके? 700 रुपये। 700 रुपये। बहुत बढ़िया। नंबर बताओगे? चौक पर ही मिलोगे? चौक पे मिलेंगे। तो गाइज मैंने ऑलमोस्ट सारे कबूतरों का शो करा दिया रामजान उस्ताद का, ठीक है। किसी भाई ने चाहिए हो दिल्ली जामजी चौक पे आ जाना, हर संडे चौक लगता है और यहीं मिलेंगे अपने उस्ताद जी, ठीक है। और कम बढ़ती हो जाएगी, फिक्स प्राइस नहीं रहेगा। ये कबूतर है इनके, चेक करिए। और जिसने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दो और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना, ठीक है दोस्तों। ये अपने मोमिन भाई के पास आए थे, इनके कबूतर बहुत ही शानदार लेके आते हैं, बहुत बेहतरीन कबूतर लेके आते हैं, आपको पता ही होगा, ठीक है। अब इनके कबूतरों का शो कराते हैं, चेक करिए। ये खाल मादिन होने वाली है दोस्तों, बहुत ही प्यारा कलर है दोस्तों, चेक करिए, शो करिए। जोड़ा है लगा ये? लगाया नहीं है, जोड़ा है वैसे नर मादिन। दोस्तों नर मादिन होने वाली है, जोड़ लगा सकते हो किसी भाई ने चाहिए हो। चप खाल है ये देखिए, चप खाल बोला जाएगा दोस्तों। आए हाय क्या प्यारा है, ये देखिए, शो करिए। तो उस्ताद जी क्या प्राइस होने वाला है इनका? जोड़े के 2500 रुपये मांग रहे हैं, लगा हुआ नहीं है दोस्तों, जोड़ा लगा हुआ नहीं है, 2500 रुपये मांग रहे हैं। देने वाली बात हो जाएगी ना, कम बढ़ती हो जाएंगे, थोड़े बहुत कम हो जाएंगे दोस्तों। किसी भाई ने चाहिए तो कॉन्टैक्ट कर लेना, नंबर बता दूंगा, वीडियो पूरी देखना, ठीक है। नंबर देंगे वीडियो के लास्ट में। कास्टनी नर है, ये देखिए दोस्तों, कास्टनी नर, कास्टनी चांदना, ये देखिए चोटीदार चेहरा मोरा, देखिए चेहरे का शो करिए, बहुत ही शानदार। क्या मांग रहे हो इसके? 1500 रुपये। 1500 रुपये। बसरा कबूतर है नर। ये देखिए दोस्तों, बसरा कबूतर है नर, चेक करिए चेहरा मोरा इसका, बहुत ही प्यारा। जवान कबूतर है? जवान कबूतर है, उड़ता हुआ है, बढ़िया, काफी बड़े साइज का दोस्तों, उड़ता हुआ। क्या मांग रहे हो इसके? 1500 रुपये। 1500 रुपये। किसी भाई को जोड़े के लिए चाहिए तो ले सकता है दोस्तों, काफी अच्छा है। मैगपाई क्रॉस है। ये देखिए दोस्तों, मैगपाई क्रॉस है ये, चेक करिए चेहरा इसका, बहुत ही शानदार। पट्टी है, पट्टा ये? पट्टी है दोस्तों, ये देखिए, बहुत ही प्यारी मादिन है। क्या मांग रहे हो इसके? इसके 1200 रुपये। 1200 रुपये दोस्तों, फिक्स प्राइस किसी का भी नहीं होगा, उस चीज़ की दिक्कत मत लो, कम हो जाएंगे, ठीक है। खाल है, खाल नर। आए हाय खाल है, देखो दोस्तों, खाल नर है ये, गुलदार, बहुत ही शानदार। हरियाणा पिजन लवर भाई, हाँ भाई, चेहरा देखिए दोस्तों, आए हाय चेहरा देखिए, काफ़ी बढ़िया। क्या मांग रहे हो इसके? 1500 रुपये। 1500 रुपये। ये उड़ते भी है ये? उड़ते भी हैं भाई। थैंक यू भाई। तो दोस्तों अपने सब्सक्राइबर मिल गए। भाई क्या नाम भाई आपका? कहाँ से आए हो भाई? कैसी वीडियो लगती है भाई आपको? बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों शौक कराते हैं, चेक करिए। हाँ डालेंगे भाई। ये देखिए दोस्तों, क्या चीज़ है वैसे ये? गुलदार मादिन है, शिराजी। सराजी गुलदार मादिन दोस्तों, ये देखिए भाई ये देखो ना, गुटा करिए देखो। क्या मांग रहे हो इसके? 1500 रुपये। 1500 रुपये। तो गाइस ये और चेक करिए, नंबर बता दो अपने बार। भाई शो करवा दे। काबरी मादिन है। ये देखिए दोस्तों, क्या चीज़ है ये? काबरी मादिन है। चोटीदार, बहुत ही शानदार। 800 रुपये मांग रहे हैं। इसके दोस्तों 800 रुपये मांग रहे हैं, बहुत ही प्यारी मादिन है, चेक करिए, बहुत बढ़िया। उस राजी क्या मांग रहे हो? उस शिराजी के 600 रुपये। 600 रुपये। दोबारा नंबर बताओ।
9899 9899 55 55 84 84 17। 17। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, किसी भाई ने चाहिए हो तो कांटेक्ट कर लेना मोइम भाई से और डिलीवरी भी हो जाएगी। और जिसने चाहिए वही कांटेक्ट करना, ठीक है दोस्तों। नंबर मैंने बता दिया और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दो। शौक करा दो कबूतरों का। हाँ देख लो भाई, ये देखिए दोस्तों, काफी अच्छे कबूतर है। अपने स्टार्ट के देखिए, हाय हाय बड़े साइज का कबूतर है। देखिए में है फैंसियों में कलपोटिया है। हाय हाय चेक करिए दोस्तों, चेहरा मोहरा देखिए इसका, वाह जी वाह, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत। पल्ले का शौक करिए दोस्तों, वाह जी वाह, ये देखिए बहुत ही बेहतरीन। आए हाय अपने उस्ताद ने बहुत बेहतरीन कबूतर लेके आते हैं दोस्तों। ये देखिए मुझे बढ़िया मजा आता है वीडियो बनाने में। चेक करिए, शौक करिए, वाह जी वाह। क्या मांग रहे हो उस्ताद जी इसके? 2500 रुपये। 2500 रुपये सिंगल के है। ये क्या चीज़ है दिखाना ये? ये डाउन फेस का पट्टा है भाई। अच्छा, जीरो कली का है। आए हाय काफी प्यारा लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये फैंसी में आते हैं उड़ते फैंसी में आते हैं, उड़ते भी हैं, उड़ते भी हैं, उड़ते भी हैं। क्या मांग रहे हो इसके? इसके 1000 रुपये। 1000 रुपये। हाँ तो बड़े अंकल उस्ताद जी नंबर बता दो अपना। 99 99 71 0 322 36। तो ये कबूतर आपकी है? हाँ ये भी हमारा। इसका और शो करिए दोस्तों, ये फैंसी का जोड़ा है। अच्छा, एक ये ऑर्डर मार्जिन है, एक अमीरी अंदर है। इसका शौक करा दो एक बार दोस्तों। ये काम करा चुका हूँ मैं इसका शौक भाई तुम्हारे को पहले। अच्छा, तो दोस्तों ये देख लो। मार्जिन मिल गई तो जोड़ा बना के लाओ इसका। अच्छा अच्छा, तो इनका क्या प्राइस होने वाला है? 3500 ₹3500 मांग रहे दोस्तों इसके। देखिए काफ़ी अच्छे है, किसी भाई ने चाहिए हो नंबर मैंने बता दिया तो कांटेक्ट कर लो, डिलीवरी भी हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। चौक पे अपने भाई मिल गए थे। भाई क्या चीज़ है ये? किंग है। हाय हाय फैंसों में आते हैं। हाय हाय शौक करिए दोस्तों, चेहरा मोहरा देखिए इसका, नर होने वाला है। हाय हाय। भाई इसका पोटा भी फुला लेते ना भाई। ये क्या मांग रहे भाई इसका? भाई 2000 रुपये। 2000 रुपये। और ये इसका शो कराना भाई। भाई इसका नर होने वाला है। ये देखिए दोस्तों नर होने वाला है, वो मादिन थी, ये नर है, जोड़ है दोस्तों। ये शानदार, बहुत बढ़िया दोस्तों। शौक करवा रहे हैं, ठीक है। नंबर नहीं बताएंगे, किसी भाई को चाहिए हो दिल्ली जामनी चौक पे है ना। बाकी ये देखिए बाजार का दिखा रहा हूँ अपडेट। हाय हाय भाई जी इसके भी क्या मांग रहे हैं? दोनों के 2000 रुपये। दोनों के 2000 रुपये। कम भर्ती हो जाएंगे, वो आप आगे बात कर देना। हाँ कम भर्ती हो जाएंगे दोस्तों, फिक्स प्राइस नहीं होगा। बाकी ये और देखिए दोस्तों, काफी शानदार कबूतर है, वाह जी वाह। वीडियो काफी शानदार मजेदार होने वाली है दोस्तों। जितना हो सके उतना इसको फैला देना और लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना वो कैसा लगा शो। बाकी ये देखिए फैंसी कबूतर आके बहुत ही शानदार टॉप क्वालिटी है, बहुत ही बेहतरीन। आ चुके हैं दिल्ली जामजी चौक पे अपने उस्ताद जी के पास। ये देखिए उस्ताद जी कैसे हो? भाई बढ़िया, आप सुनाइए। और आज कैसे कबूतर ले गए हो, पकड़े दगड़े या? ये देखिए दोस्तों घाघरा कबूतर है, चेक करिए, नर है ये। चेहरा देखिए दोस्तों इसका, बहुत बढ़िया। क्या मांग रहे हो इसके? 700 रुपये। 700 रुपये। ये और चेक करिए दोस्तों, ये काली चांदनी बोली जाएगी दोस्तों। चेहरा मोहरा देखिए, बहुत बढ़िया। उड़ते हुए सारे 800 रुपये की है। 800 रुपये उड़ते हुए सारे, बहुत बढ़िया। हमारी बहुत वीडियो देखते हैं सर यूट्यूब पे। क्या ठीक है? हाँ भाई अल्लाह गाइस ये और चेक करिए, ये शेखर है, चेकर बोला जाएगा दोस्तों इसको। चेहरा मोहरा देखिए, नर है मादी नहीं है ये नर है दोस्तों, नर होने वाला है ये। क्या मांग रहे हो इसके? 800 रुपये, बहुत बढ़िया। ये कासनी खेरा। ये देखिए दोस्तों कासनी है, कासनी खेरा। चेक करिए दोस्तों चेहरा मोहरा इसका, उड़ता हुआ ये भी है, नर होने वाला है। 600 रुपये, बहुत बढ़िया। तो हर संडे चौक पे मिलते हो आप तो नहीं? तो गाइस मैंने इनके कबूतरों का शौक करवा दिया, किसी भाई ने चाहिए हो दिल्ली जामजी चौक पे आ जाना। और दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे एंड कर। आई होप आपको आज का शौक देख के अच्छा लगा हो, तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल पे नहीं हो चैनल कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं आपको ऐसे नए शौक के साथ नेक्स्ट संडे, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।